हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे वीडियो में। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हो ये हम लोगों के पास कम से कम 250-300 मोटर का स्टॉक है, वॉशिंग मशीन के मोटर का। और आप में से किसी भी भाई को मोटर अगर चाहिए, वॉशिंग मशीन का कोई भी मोटर चाहिए तो कमेंट में बताना। और ये हमारा एड्रेस है मुंबई टिटवाला। और हमारे पास वॉशिंग मशीन का सभी मोटर अवेलेबल है। और हम लोगों का मतलब हम लोग डिलीवर भी करते हैं, जहाँ कहीं भी चाहिए हम लोग डिलीवर करते हैं मोटर। तो जिस भाई को भी चाहिए कमेंट में बताएं और हम लोग वहाँ पर ज़रूर पहुँचाएंगे मोटर।